देखिए, भारत में कई प्रकार की पक्षियाँ पाई जाती हैं, मतलब चिड़ियाँ पाई जाती हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि दुनिया की सबसे बड़ी पक्षी कौन है और उसका नाम क्या है, और वो अभी तक है कि नहीं है? तो आज इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। दुनिया की सबसे बड़ी पक्षी का नाम ड्रमोनियस है, जिसकी लंबाई 3 मीटर और जिसका वजन 500 ग्राम है। और जानते हैं इसका वैज्ञानिक नाम ड्रोमोनियस स्ट्रोटोनो था, और यह पक्षी कभी उड़ नहीं पाता था। समझे, दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी था लेकिन उड़ नहीं पाता, क्योंकि इसका वजन बहुत ज्यादा था, बहुत भारी शरीर था, इसलिए उड़ नहीं पाता था। और यह पक्षी बस सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, मतलब पाया जाता है हर जगह, लेकिन सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। और यह पक्षी लुप्त हो चुका है, अभी तक इस पक्षी का प्रजाति एक भी नहीं है, सब खत्म हो चुके हैं। तो कैसा लगा जानकर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। बाय बाय, टाटा, सी यू।